हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल क्रिकेट एक्सपर्ट में। दोस्तों, एशेज सीरीज के पहले टेस्ट मुकाबले का दूसरा दिन पूरी तरह से ऑस्ट्रेलिया के नाम गया है। बताएंगे पूरी तरह से कवरेज, क्या हुआ पूरे दिन का हालचाल और बवाल। इसके अलावा मैच के तीसरे दिन कैसा मौसम रहने वाला है और कैसा क्रिकेट देखने को मिल सकता है। ये टेस्ट मुकाबला कहाँ जाते हुए दिख रहा है, क्या मौसम अभी भी इसमें विलेन का रोल अदा करने वाली है और टेस्ट मैच को ड्रा की ओर मोड़ सकती है, या फिर अब मौसम का सिनेरियो कुछ हद तक साफ दिखाई दे रहा है। सब कुछ कवर करने वाले हैं। वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर बने रहिएगा। इससे पहले आपसे कहना चाहेंगे, चैनल अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन का बेल जरूर दबा लीजिए, क्योंकि क्रिकेट को अगर आप पसंद करते हैं तो ये चैनल आपके लिए बेहद उपयोगी है। चैनल के माध्यम से क्रिकेट संबंधी सारी छोटी बड़ी अपडेट देते हुए सभी मैच की बेस्ट ड्रीम 11 टीम बिल्कुल फ्री में दी जाती है। दोस्तों, बात करें एशेज टेस्ट सीरीज के दूसरे दिन के खेल के बारे में, तो पहले दिन के समाप्ति पर 147 रन पर ऑल आउट होने के बाद इंग्लैंड टीम को दूसरे दिन ऑस्ट्रेलिया की बैटिंग आनी थी और इंग्लैंड की टीम ने ओली रॉबिन्सन की शानदार गेंदबाजी की दम पर पहली विकेट नील्स हैरिस के रूप में जल्दी ही आउट करके 10 रन पर पहला झटका दे दिया। लेकिन इसके बाद वार्नर और लाबुसाने ने शानदार 155 रन की बेहतरीन साझेदारी करते हुए ऑस्ट्रेलिया को न सिर्फ उबारा बल्कि इंग्लैंड को बैकफुट पर ले आ दिया और उनकी लीड को भी ख़त्म कर दी थी पहले इनिंग में। इसके बाद दोस्तों फिर से इंग्लिश गेंदबाजों ने अपनी शानदार एकजुट प्रदर्शन करते हुए वापसी करने का लगभग प्रयास किया और एक समय 166 रन एक विकेट के नुकसान पर खड़ी ऑस्ट्रेलियन टीम को 236 रन पर 6 विकेट लेके मैच में काफ़ी हद तक वापसी का लगभग प्रयास कर डाला। लेकिन इसके बाद द ट्रेविस हेड शो शुरू हुआ और टेस्ट मुकाबले में T20 के अंदाज में शानदार सेंचुरी लगाई उन्होंने और मात्र 95 गेंदों में 112 रन बना के अभी भी क्रीज पर खड़ा है। हालांकि ओली रॉबिन्सन ने 3 विकेट जरूर लिया, लेकिन छोटे से स्कोर रखने की वजह से पहले इनिंग में इंग्लैंड को यहां पर काफ़ी बैकफुट पर आ गई है। और आइए अब बात करते हैं मैच के तीसरे दिन के मौसम सिनेरियो के बारे में। कैसा रहने वाला है मौसम और ये टेस्ट मुकाबला कहां पर ख़त्म होता हुआ दिख रहा है। दोस्तों, आइए देखने का प्रयास करते हैं गूगल के माध्यम से कि 10 दिसंबर को यानी एशेज सीरीज के पहले टेस्ट मुकाबले के तीसरे दिन कैसा वेदर अपडेट रहने वाला है और मैच की क्या रिजल्ट निकलने की संभावना बन रही है और मौसम क्या है यहाँ भी अभी इंटरप्ट करने वाला है या सिनेरियो बदल चुका है, उस पर पूरा नज़र डालेंगे और ये समझने का प्रयास करेंगे कि ये टेस्ट मुकाबला कहाँ ख़त्म होता हुआ दिख रहा है। दोस्तों, जैसा कि हमने पिछले वीडियो में बताया था कि ऑस्ट्रेलिया का वेदर सिनेरियो काफ़ी तेज़ी से बदलता है और उसी के अनुरूप जहां कल तक यहां पर दूसरे दिन के टेस्ट मैच में 50% बारिश की संभावना दिखा रहे थे, तो वहीं एकाएक वहां का मौसम चेंज हुआ और ऑलमोस्ट पूरे दिन का खेल हुआ। हालांकि खेल समाप्ति के बाद ज़रूर बरसात शुरू हो गई, लेकिन यहाँ तब तक 84 ओवर का खेल हो चुका था, जो काफ़ी पर्याप्त समय होता है टेस्ट मैच के एक दिन के खेल के लिए। दोस्तों, तीसरे दिन आप देख सकते हैं बारिश का चांस बहुत कम है, केवल 20%। लेकिन एक बार हम फिर से ये बात दोहराना चाहेंगे, ऑस्ट्रेलिया का वेदर सिनेरियो काफ़ी तेज़ी से परिवर्तित होता है। तो फिलहाल जो अपडेट आ रही है आप देख सकते हैं केवल 20% बारिश का चांस का मतलब ये होता है कि यहाँ पर बारिश की संभावना लगभग नहीं के बराबर है। थोड़ी बहुत यहाँ पर बूंदाबांदी हो सकती है, लेकिन बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं रखी जा सकती। आप देख सकते हैं पूरा दिन मौसम लगभग खिला हुआ है और 23 से लेकर 30 डिग्री सेंटीग्रेड तक तापमान यहाँ पर दिख रहा है, जो खेलने के लिए बिल्कुल उपयुक्त होता है। पूरा दिन साफ रहने की उम्मीद है और आप उम्मीद कर सकते हैं कि पूरे दिन का खेल आसानी से बिना किसी इंटरप्शन के हो सके। वैसे दोस्तों, आपको क्या लगता है कि क्या यहाँ से इंग्लैंड की टीम कमबैक कर पाएगी या आसानी से हथियार डाल देगी? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।